तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो A54 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं, मैं एक सेटिंग ओपन किया हूँ। यह आपके ओप्पो A54 फ़ोन में होता है। 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपको इसे रियल HD साउंड को ऑन करके स्मार्ट पे कर देना है, उसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और इससे भी 2 इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जो इससे भी इम्पोर्टेंट है, तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ वह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपने ओप्पो A54 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे ऊपर यहाँ पर सर्च करना है पहले मोनो ऑडियो। चलिए पहला सेटिंग करते हैं। यहाँ पर मोनो ऑडियो आपको लिख देना है। अब आपको मोनो ऑडियो पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो चलिए देन यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगा मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बंद होता है आपके फ़ोन में, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो A54 फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है दूसरा सेटिंग। इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। देन आपको यहाँ मीडिया को फुल कर देना है। बहुत कभी यहाँ से भी आवाज़ कम हो जाता है, कभी यहाँ से जब लो होता है तो आपका आवाज़ स्लो हो जाता है। इसको करने के बाद आपको नीचे आना है, रियल साउंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक करना है। देन आपको रियल HD साउंड को ऑन कर देना है। देन आपको स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक, यदि आप नॉर्मल स्मार्ट पे छोड़ देंगे तब भी आपका साउंड इफेक्ट काफ़ी इनहेंस हो जाएगा। यदि आप कोई मूवी देख रहे हैं तो मूवी कर सकते हैं, गेम खेल रहे हैं तो गेम कर सकते हैं, म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे, नहीं तो आपको नॉर्मल स्मार्ट पे करके छोड़ देना है। तो अब सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग तीसरा आपको क्या करना है, इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में। देन आपको नीचे डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है, अबाउट डिवाइस में जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है। चलिए थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद आपको सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग दिखाई देगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। तो यह सेटिंग बंद होता है, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो A54 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, पूरा ठीक हो जाएगा। तो यही आपको तीनों सेटिंग करना है। दोस्तों मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप ओप्पो A54 फ़ोन को फास्ट चार्ज कर सकते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।